की आवाज सुनने से क्या होता है? वो आए और भड़का रहे बेकायदा, आपकी बहू ऐसा करती है, आपकी बहू ऐसा करती। अभी तक उनके माइंड में ये चीज नहीं था। प्रेज द लॉर्ड। अभी तक हव्वा के मन में फल खाने का विचार नहीं था। विचार किसने डाला? शैतान ने। विचार कौन डालता है? शैतान। उसी प्रकार बढ़िया चल रहा है घर परिवार में, सब कुछ अच्छा चल रहा है, लेकिन एक व्यक्ति आता है जो कि अभी सास के मन में या बहू के मन में एक दूसरे के प्रति बहुत प्रेम है, बहुत आदर है, लेकिन एक व्यक्ति ऐसा आएगा जो कि आपको होता है, आप पता है तुम्हारी बहू ऐसा करती है, पता है तुम्हारी बहू ऐसा करती है, वो ढंग से काम नहीं करती, कर रही है, सब कुछ कर रही है, सब कुछ अच्छा चल रहा है घर परिवार में, अच्छी हंसी खुशी रह रहे हैं, लेकिन वो क्यों उनके जीवन में ये वर्ड काम कर रहा? क्योंकि वो सुन रहे हैं, क्योंकि मौका दे रहे हैं बोलने का उसको, क्योंकि जितना आप सुनोगे उतना शैतान आपको बोलता जाएगा, बोलता जाएगा, बोलता जाएगा। प्रेज द लॉर्ड। जितना आप इंटरेस्ट दिखाओगे, हाँ अच्छा और बताओ मुझे और सुनना है उसके बारे में, आप क्या करोगे? आप खुद तो खुद नेगेटिव हो रहे हो। अभी कल तक वो आपके लिए बहुत अच्छी थी, एकाएक आपके लिए इतनी गंदी कैसी, इतनी बुरी कैसे हो गई? कल बहुत अच्छी थी वो आपके लिए, फिर आपके शब्द कैसे आ रहे हैं? मेरे से गलती हो गई कि मैंने तेरा चुनाव कर लिया। प्रेज द लॉर्ड। अभी आपने जब तक नहीं सुना गलत बातों को, जब तक अपने अंदर कान से उन नेगेटिव बातों को अंदर नहीं जाने दिया, तब तक आप बहुत अच्छे रिश्ते को निभा रहे थे, बहुत अच्छे से रह रहे थे, लेकिन जैसे ही आपने उन बातों को सुना, जो बात आपको नहीं सुनना चाहिए थी, जो गलत थी, आप रोक सकते